Assalamualaikum my YouTube family, hope you are all doing well. It's me Ikra, welcome to my channel. आज का व्लॉग इवनिंग से स्टार्ट हो रहा है। आज रान को मैं सबसे पहले मैकडोनल्ड्स लेके आई हूँ, उसके बाद आज है फायरवर्क्स नाइट्स, तो हमने उधर जाना है, तो फिर आपको वहीं मिलेंगे इंशाल्लाह। आज ही मैंने डाइट स्टार्ट की थी, तो जब मैंने अजान का बर्गर ऑर्डर किया तो फिर मेरा भी दिल करने लग गया। तो वैसे तो मैंने अपने लिए फ्रैपेचिनो ऑर्डर किया था, तो फिर मैंने साथ बर्गर भी खा लिया। तो एक दफ़ा जब मैं डाइट छोड़ दूँ ना, तो फिर दोबारा से डाइट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आज काफ़ी ज़्यादा सर्दी है, तो यहाँ से मैकडॉनल्ड्स के बाद हम घर जाएंगे। तो मेरा प्लान है कि मैंने अपनी फ्रेंड के साथ जाना है मिल के। अच्छा, तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि बोनफायर नाइट होती क्या है। 1605 में एक गाय था फॉक्स, जो कि ब्लो अप करना चाहता था, लंदन के पार्लियामेंट हाउस को ब्लो अप करना चाहता था, क्योंकि वो किंग जेम्स को ना किल करना चाहता था। तो उसकी याद में ना ये लोग एवरी ईयर 5 नवंबर को ना पब्लिक पार्क्स में सेलिब्रेट करते हैं। तो इस दफ़ा क्योंकि 5 नवंबर बन रही है ट्यूसडे की, तो इन्होंने संडे नाइट का ही कर लिया। हम जा रहे हैं, 3 नवंबर है आज, तो अब ये सारे भी उधर ही जा रहे थे। तो ये देखें कितना डार्क हो गया, क्योंकि अब जल्दी नाइट स्टार्ट हो जाती है। बहुत सारे लोगों ने ना फायर स्टिक्स पकड़ी हुई थी, जैसे हम फुलझड़ियाँ कहते हैं। तो देख सकते हैं अब कितना ज़्यादा क्राउड था। तो बहुत सारे बच्चे जो थे ना, वो फुलझड़ियाँ ना, जो जिसको उर्दू में कहते हैं, तो वो चला रहे थे। तो यहाँ पे खाने का भी उन्होंने अरेंज किया हुआ था, और उस वाली साइड पे ना वैन्स के अंदर उन्होंने सारा खाने का सिस्टम किया हुआ था। तो हम तकरीबन पूरे टाइम पर पहुँचे थे। तो मैं अब यहाँ पे ना देख रही थी कि जगह कहाँ पे हमें पास में। मैं और मेरी फ्रेंड एवरी ईयर यहाँ पे ना बच्चों के साथ आ जाते हैं, और यहाँ पे ना बहुत सारे जो लोग हैं ना, बच्चों के लाइटिंग वाले बलून्स और बहुत सारी जो लाइटिंग वाली चीज़ें थी ना, वो भी सेल करते हैं। तो अजान का ना लकीली लास्ट ईयर का पड़ा हुआ था, तो मैंने इसकी बैटरी चेंज की। तो मैंने कहा चलो, क्योंकि यहाँ पे ना वो बहुत ज़्यादा ट्रिपल प्राइस में सेल कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे देख लें कितना ज़्यादा क्राउड है। बोनफायर स्टार्ट होने वाला था। तो जब बोनफायर स्टार्ट होगा ना, तो वो फिर बर्न करते हैं। उन्होंने अंदर जो चीज़ रखी होती है ना, वो उससे बर्न करते हैं। तो यहाँ पे ना सब वेट कर रहे थे, हमें यहाँ पे आगे ही जगह मिल गई थी। तो जब बोनफायर स्टार्ट होता है ना, तो इतनी ज़्यादा हीट हो जाती है कि स्किन जो है ना आपकी, उस पर अच्छी खासी आपको गर्मी फील हो रही होती है। तो इस दफ़ा ना उन्होंने अर्ली स्टार्ट कर दिया था, लाइक 6 o'clock। तो लास्ट ईयर जो था ना, वो 8 o'clock था। तो जब 8 o'clock स्टार्ट करते हैं, तो बहुत ज़्यादा वो हो जाता है, डार्क हो जाता है जाते जाते। तो इस दफ़ा 6 o'clock था, तो हम टाइम से ही फ्री हो गए थे। बोनफायर के बाद फिर ना फायरवर्क स्टार्ट हो जाता है। तो वो तकरीबन 15 मिनट्स का अच्छा खासा फायरवर्क होता है। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें, ताकि आपको हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें अपनी फैमिली के साथ।
हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। डिफरेंट कलर्स के फायरवर्क्स हो रहे थे। तो आप भी कमेंट्स में बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी और कहाँ कहाँ से आप वीडियो देख रहे हैं। मैंने बहुत शॉर्ट कर के ये वीडियो बनाई। तो फायरवर्क जो था ना 15 मिनट्स तो कहीं नहीं ना गए। 15 मिनट्स तक वो फायरवर्क्स करते रहे। इतने ज़्यादा फायरवर्क एवरी ईयर होते हैं। तो यहाँ की कौंसल्स कुछ करवाती हैं और कुछ नहीं करवाती हैं। एवरी ईयर जब हम इधर आते हैं ना तो इतनी ज़्यादा सर्दी होती है कि कोट के बावजूद हमने टोपी ग्लव्स वगैरह पहने होते हैं। उसके अंदर भी हाथ जो है ना फ्रीज़ हो रहे होते हैं। लेकिन इस दफ़ा शायद इतनी अभी सर्दी पड़ी नहीं है। तो वो जो बॉनफायर की हीट थी ना वो स्किन थोड़ी बर्न कर रही थी और गर्मी लगना स्टार्ट हो गई थी। वरना एवरी ईयर बॉनफायर की जो हीट होती है ना वो हम बहुत अच्छा फील कर रहे होते हैं, क्योंकि उसकी हीट से ना हमें थोड़ी वार्म फील होने लग जाता है। तो इस दफ़ा ना हमें गर्मी लग रही थी। नवंबर और दिसंबर में ना लाइट्स भी लग जाती हैं सिटी में। क्रिसमस लाइट्स और डिफरेंट प्लेसेस पे कहीं पे फ्री होती हैं और कहीं पे प्राइसेस होती हैं। और कहीं फायरवर्क्स तो 5 नवंबर को होता है। न्यू ईयर पे बहुत ज़्यादा फायरवर्क होता है। तो बहुत ज़्यादा ना लाइक अगर नवंबर दिसंबर में घूमना फिरना है ना तो आपके पास बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं कि आप सिटी में बहुत जगहों पर जाके घूम फिर सकते हो, इंजॉय कर सकते हो। बहुत सारे लोग जो है ना घरों में बैठे रहते हैं, जाते नहीं हैं बाहर के, सर्दी बहुत है। लेकिन मेरे ख्याल में जाना चाहिए, एंजॉय करना चाहिए। ये जो ज़िंदगी है 2-4 दिन आपको नहीं पता कितनी है। हम लोगों को एंजॉय करना चाहिए और एक्सप्लोर करना चाहिए। मुझे तो घूमने फिरने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, इसलिए मैं जाती रहती हूँ। अच्छा जी, तो वीडियो तो बहुत ज़्यादा लॉन्ग थी, मैंने उसे शॉर्ट कर के एडिट किया। तो यहाँ पे ना अब सब जा रहे थे घरों को, तो बहुत ज़्यादा क्राउड था। काफ़ी टाइम लग गया हमें बाहर निकलते को। तो वेदर चेक करें कि कितना अच्छा वेदर था। लाइक पूरा क्लाउड जो था ना वाइट हुआ हुआ था। ऊपर ऐसे लग रहा था जैसे फॉग है या जैसे स्नो वाला वेदर नहीं हुआ हुआ था। लेकिन वैसे ओवरऑल इतनी ज़्यादा सर्दी नहीं थी। तो बस हम घर जा रहे थे और आज का व्लॉग हम यहीं ख़त्म करेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़। अपना बहुत ज़्यादा आप ख्याल रखना।